हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू ब्लाइंड टेक्नोलॉजी। मैं हूं सत्यम और आप लोग कैसे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको हैप्पी न्यू ईयर और उम्मीद करता हूं आप लोग सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो फिर से जनरल नॉलेज वाली वीडियो है। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की वीडियो में मैंने बताया है एक KBC ऐप के बारे में। बिल्कुल वो KBC की तरह है। उसमें क्वेश्चन आएंगे और 4 ऑप्शंस आएंगे। 4 में से कोई एक सही होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। अगर सही हुआ तो आपके लिए तालियां बजेंगी और अमिताभ सर की आवाज़ में आपको बताया जाएगा कि सही है या गलत है। पूरा ट्यूटोरियल जानने के लिए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Need system launcher. Page 2 for apps. तो आज का जो KBC event sound. ऐप है वो है ये 2020 quiz. Double tap to 2020 activate. Double tap and hold to long press. तो अभी मैं अपनी मीडिया वॉल्यूम थोड़ी कम कर लेता हूँ, नहीं तो आपको मेरी आवाज़ नहीं सुनाई देगी। Talk back off. तो यहाँ पर इतनी ठीक है। Talk back on. Sim. S handle and 2020 quiz. तो हम इसको ओपन Double करते tap हैं। to landscape. 2020 quiz. तो यहाँ पर ये म्यूज़िक बज रहा है। तो यहाँ पे 4 Activity info Matthias. Button. ये रेट करने का है। पहला ऑप्शन Activity info quiz. Button. क्विट है, दूसरा ऑप्शन, High score. तीसरा हाई स्कोर, Play game. चौथा प्ले। तो हमें सिंपली रेट नहीं करना है, प्ले पे क्लिक करना है। तो हम प्ले पे क्लिक कर देते हैं। 1000 रुपए के लिए पहला प्रश्न। 2020 quiz. Activity on screen BTN quiz. 2020 quiz. तो यहाँ पर अभी आपने सुन ही लिया होगा 1000 रुपए के लिए पहला प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। तो जिस तरह KBC में म्यूज़िक बजता है उसी तरह यहाँ बजा। इस गेम में बस जो लोग इंग्लिश थोड़ा नहीं समझ पाते उनके लिए गेम नहीं है, और जो लोग इंग्लिश सीखना चाहते हैं उनके लिए गेम अच्छा है थोड़ा थोड़ा। तो इस गेम में इंग्लिश में प्रश्न आते हैं। तो पहला ऑप्शन है इसमें क्विट का, दूसरा है Activity on screen BTN lifeline 50-50 button. यहाँ 50-50 लाइफलाइन ले सकते हैं आप। इसके बाद Activity on screen BTN lifeline audience button. या ऑडियंस पोल Double लाइफलाइन, tap लेकिन to ऑडियंस पोल activate. Labels available. Use swipe up then ब्लाइंड right लोगों of के view. लिए ये लाइफलाइन बेकार है क्योंकि इसमें प्रतिशत नहीं दिखाता है। उसके बाद Activity on screen BTN lifeline expert button. Double एक्सपर्ट tap to एडवाइस लाइफलाइन activate. ये ले Labels सकते हैं। available. और आखिरी है Activity on screen BTN lifeline flip button. फ्लिप द क्वेश्चन। Double tap to इसके बाद देखते हैं activate. प्रश्न। Who is the only leader to be elected Prime Minister of Pakistan 3 times? प्रश्न है Who is Who is the only leader to become Prime Minister of Pakistan 3 times? तो ऑप्शन देखते हैं यहाँ पर। A. Syed Yusuf Raza Gilani. B. Benazir Bhutto. C. Liaquat Ali Khan. D. Nawaz Sharif. तो यहाँ पर Double tap to नवाज शरीफ activate. लग रहा है मुझे। तो यहाँ पर मैं D पे क्लिक करता हूँ एक बार। बिल्कुल 1000 on top. Screen recorder on bottom. अगला प्रश्न 2020 quiz. और अब ये रहा। तो यहाँ पर हम जीत गए। मैं आपको थोड़ी आवाज़ बढ़ा के सुना देता हूँ। Talk back off. तो यहाँ पर हम 1000 रुपये जीत गए हैं। हमारा उत्तर Talk बिल्कुल सही back था। on. 2020 quiz. Accessibility volume control. तो उसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। Activate. What is Balashahi type of? यहाँ पर क्वेश्चन है व्हाट इज बालाशाही टाइप ऑफ, यानी कि बालाशाही क्या है। ऑप्शन देखते हैं। A. Sweet. ए Double tap स्वीट to मिठाई, activate. B. Paper lot. Double
पेपर आर्ट, C. Dance form. डांस फॉर्म, D. Turban. तो हमें ए पे से लॉक करना है, स्वीट है, Speed. यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं, लॉक हो गया है। बिल्कुल सही 1000 उत्तर on आपका। left. Screen recorder on right. तो 2000 तीसरा प्रश्न आपके स्क्रीन पर 2020 बढ़िया। quiz. ये आ गया तीसरा प्रश्न, देखते हैं क्या है प्रश्न। Which of these freedom fighters was the English language secretary to Mahatma Gandhi for 16 years? मुझे थोड़ा थोड़ा समझ में आया नहीं, मेरी भी इंग्लिश कमज़ोर है, तो आप लोग देख लीजिएगा। A. Hansa Mehta. Double tap. B. Rajkumari Amrit Kaur. C. Sarojini Naidu. D. Sushila Nair. C. मुझे कंफ्यूजन है तो मैं टिप ही लेता हूँ। Active. A. Hansa Mehta. D. Rajkumari Amrit. A. तो मैं ए पे यहाँ क्लिक करता हूँ। Oops. On left. Screen recorder on right. तो ये Looks क्वेश्चन like मुझे you समझ में gave the आया नहीं wrong था, answer. इसलिए गलत हो You गया। won 0. Dialogue engine with no यहाँ button. पर अभी Double tap to activate. मैंने आपको Labels दिखाने के available. लिए You खेला था, swipe up then right तो of उम्मीद है you. आपको वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया तो लाइक करें, नहीं आया तो डिसलाइक करें, लेकिन कमेंट में कारण अवश्य बताएं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी एंटरटेनमेंट वीडियो को पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। थैंक यू सो मच।